Hi friends, how are you all? I hope all of you will be good. This is Jagriti. So friends, today we are discuss about our respiratory system and its functions and what's the phases of the respiratory system and upper respiratory organs and lower respiratory organs. So in sab ke baare mein hum aaj is video mein janenge. So firstly, hum log dekh lete hain respiratory system ka definition. So what's the respiration? Respiration is defined as the exchange of gas. Respiration क्या होता है दो प्रकार के gases का exchange होता है between body tissue and the external environment यानी कि जो हमारा external environment है and जो body tissue है इनके बीच दो प्रकार की gases को exchange होती है जो oxygen होती है वो हमारे tissues तक पहुंचती है and carbon dioxide हम लोग exhale कर देते हैं oxygen को inhale करते हैं and carbon dioxide को inhale कर देते हैं Next, friends, हम लोग देखते हैं the functions of the respiration are firstly transport of oxygen to tissue and excretion of carbon dioxide. क्या है friends? First जो है transport of oxygen to tissue. जो oxygen होती है वो tissues तक पहुँचती है and carbon dioxide जो है वो body के बाहर exhale हो जाती है, excrete हो जाती है. Next is excretion of vaporized substances like ammonia. जो हमारी vaporized substances होते हैं जैसे कि such as ammonia, वो excrete हो जाना. ये भी respiration का एक function होता है. Third is regulation of temperature to loss of heat. Means जो respiration process होता है, इसमें क्या होता है? हमारा जो temperature होता है body का वो भी regulate होता है, maintain रहता है. कैसे maintain रहता है? Loss of heat. यानी कि जितना भी temperature हमारी body को important है, उतना temperature जो है हमारी body में maintain रहता है loss of heat. के द्वारा एंड फोर्थ इज मेंटेनेंस ऑफ पीएच ऑफ ब्लड रेस्पिरेशन प्रोसेस से क्या होता है हमारे ब्लड में जो पीएच लेवल होता है वो भी मेंटेन रहता है नेक्स्ट इज रेगुलेशन ऑफ वाटर बैलेंस थ्रू अ वाटर वेपर एंड वाटर बैलेंस भी रेगुलेट रहता है नेक्स्ट वी आर डिस्कस अबाउट ऑफ ऑर्गन्स ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम So firstly, the organ of respiration system, जो respiratory system के जो organs होते हैं, उनके बारे में जानेंगे. So दो प्रकार के organs होते हैं, upper respiratory system and lower respiratory system. Respiration में two प्रकार के organs होते हैं, upper respiratory system and lower respiratory system. Friends, जो nose and pharynx होती है, nose and pharynx, ये upper respiratory system में आते हैं. And next is जो larynx, trachea, bronchioles and lungs. ये friends, lower respiratory system के organs होते हैं. Friends, firstly, हम लोग nose and nasal cavity, यानी कि जो हमारा upper respiratory system है, nose, इसके बारे में जानते हैं. So friends, nose and nasal cavity. Nose जो होता है वो respiratory system की wing होती है यानी कि जो respiratory system है श्वसन तंत्र है इसकी starting होती है ये जो nose होती है हमारे face पे present होती है situated on face. It act as a respiratory phases. ये जो होता है respiratory phases की तरह work करता है means nose के ही through हम breath लेते हैं and organ of smell. जो nose होती है वो smell organ होती है यानी कि हम इससे कोई भी चीज़ को smell किसी भी type के smell को महसूस करते हैं. And next is nose is divided into two parts. Nose जो है वो two parts में divided होती है external nose and internal nose. So friends जो external nose होती है वो skeletal framework होता है. External nose has skeletal framework यानी कि जो external nose है वो skeletal framework होता है. That is partially bony होती है and partially cartilaginous होती है. And next is the bone are The nasal bone which form a bridge of the nose. Friends, जो nasal bone होती है वो bridge of nose यानी कि nose का bridge बनाती है. Next is hyaline cartilage from the rest of the external nose. And जो remaining part होता है वो hyaline cartilage से बना हुआ होता है external nose का. Next is they are covered by muscles and skin and lined it by mucous membrane. And friends, जो mucous membrane muscle and skin से cover होती है
and next is on the undersurface of the external nostrils or external noses. और फ्रेंड्स जो नोज के अंदर क्या होता है, एक्सटर्नल नोस्ट्रल्स होते हैं, नोस्ट्रल्स होते हैं जो कि किसी प्रकार के फॉरेन डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उनको अभीत करते टाइम इनहेल ना हो तो उनसे प्रोटेक्ट करते हैं. नेक्स्ट इज फ्रेंड्स हम लोग देखते हैं इंटरनल नोज. सो इंटरनल नोज में नेजल कैविटी, नेजल कैविटी जो होती है वो इनसाइड ऑफ द नोज, नोज के इनसाइड प्रेजेंट होती है जिसे हम नेजल कैविटी कहते हैं. नेक्स्ट इज इट कंसिस्ट्स ऑफ लार्ज इरेगुलर कैविटी. ये लार्ज इरेगुलर कैविटी होती है, मीन्स इसका कोई शेप नहीं होता, ये इरेगुलर होती है, डिवाइडेड इनटू टू इक्वल फेजेस. एंड जो नोज होती है वो टू इक्वल फेजेस में डिवाइड होती है एंड सेप्टम के द्वारा ये डिवाइड होती है. सो फ्रेंड्स आप लोगों ने देखा होगा जो नोज होती है इसके बीच ये नोज कैसे डिवाइडेड होती है, जो सेप्टम होता है सेप्टम के थ्रू जो नोज है वो डिवाइडेड होती है इक्वल. एंड नेक्स्ट इज द पोस्टीरियर पोनी पार्ट ऑफ द सेप्टम इज फॉर्म्ड बाय द पेरिपेंडिकुलर फेस्ट प्लेट ऑफ इथमाइड बोन एंड ट्रूमर. एंड फ्रेंड जो पोस्टीरियर फ्रेंड्स जो पोस्टीरियर पार्ट होता है वो पेरिपेंडिकुलर प्लेट होती है जिसमें इथमाइड बोन होती हैं एंड ट्रोमर भी होती हैं. नेक्स्ट इज एंटीरियर कंसिस्ट ऑफ हाइलिन कार्टिलेज, एंड एंटीरियर जो होती है वो हाइलिन कार्टिलेज को कंसिस्ट करती है. नेक्स्ट इज वी वर डिस्कस अबाउट द नेजल कैविटी कंसिस्ट, जो नेजल कैविटी होती हैं वो क्या क्या कंसिस्ट करती हैं. तो नेजल कैविटी जो होती है उसमें रूफ होता है, फ्लोर होता है, मिडिल वॉल होती है, लैटरल वॉल एंड पोस्टीरियर वॉल प्रेजेंट होती है. सो फर्स्टली द रूफ, रूफ जो होती है वो फॉर्म होती है सेरिब्रल प्लेट से, इथमाइड बोन के एंड इसमें सिफोनाइड बोन, फ्रंटल बोन एंड नेजल बोन भी होती हैं. एंड नेक्स्ट इज द फ्लोर, फ्लोर जो होता है वो माउथ, रूफ ऑफ द माउथ कंसिस्ट ऑफ हार्ड पैलेट, इसमें हार्ड पैलेट एंड सॉफ्ट पैलेट भी प्रेजेंट है. हार्ड पैलेट जो होता है फ्रेंड्स वो मैक्सिला एंड पैलेटाइन बोन का बना हुआ होता है, एंड जो सॉफ्ट पैलेट होता है वो इनवॉलेंट्री मसल्स का बना हुआ होता है. नेक्स्ट इज द मिडिल वॉल, मिडिल वॉल जो होती है वो फ्रेंड्स मिडिल वॉल में सेप्टम पाया जाता है, एंड लैटरल वॉल जो होती है वो मैक्सिला द स्माइट बोन, इथमाइट का बोन के मैक्सिला से फॉर्म होती है एंड इन्फीरियर कॉन्काई. फिफ्थ इज पोस्टीरियर वॉल, पोस्टीरियर वॉल जो होती है इट इज़ फॉर्म्ड बाय द पोस्टीरियर वॉल ऑफ द फेरिंग्स, फेरिंग्स की पोस्टीरियर वॉल से फॉर्म होती है. नेक्स्ट इज फंक्शंस ऑफ द नोज, नाउ विल डिस्कस अबाउट द फंक्शंस ऑफ द नोज. फर्स्ट the incoming air is pumped and moist in the nasal cavity. फ्रेंड्स जो incoming air यानी कि जो हम air लेते हैं, inhale करते हैं, वो warm होती है, moist होती है, यानी कि उसमें नमी होती है, जिससे क्या होता है जिससे जो nasal cavity होती है वो moist रहती है. and the large dust particle, जो भी large dust particle होते हैं यानी कि जो धूल के कण होते हैं जो कि एयर में प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट इन द एयर, एयर में जो कि डस्ट पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं वो फिल्टर हो जाते हैं किसके थ्रू, जो भी हमारी नेजल कैविटी में जो हेयर प्रेजेंट होते हैं उनके थ्रू क्या होता है, उनके थ्रू जो डस्ट पार्टिकल होते हैं वो फिल्टर हो जाते हैं. एंड जब ये डस्ट पार्टिकल फिल्टर हो जाते हैं, हेयर प्रेजेंट होते हैं नेजल कैविटी के मिस के थ्रू, तो वो हम इनहेल करने से यानी कि हमारे बॉडी में वो इनहेल नहीं होते हैं. सो नॉस्ट्रिल्स जो होते हैं वो प्रोटेक्ट करते हैं डस्ट पार्टिकल को इनहेल होने से. एंड द नोज इज़ द ऑर्गन ऑफ सेंस ऑफ स्मेल, नोज जो होती है वो ऑर्गन ऑफ सेंस ऑफ स्मेल होती है. The olfactory nerve convey the sense of smell to the brain. जो olfactory nerve होती है friends वो smell जैसे sensation को brain में convey करती है. And next is the hollow chamber help. जो hollow chamber होते हैं ये help करते हैं बोलने में, जब हम बोलते हैं तो ये speech sound में मदद करते हैं. Next is we will discuss about the process of the respiration involve four phases. जो रेस्पायरेशन का प्रोसेस होता है इसमें फोर फेजेस होते हैं. फर्स्टली वेंटिलेशन, सो वेंटिलेशन में फ्रेंड्स क्या होता है, वेंटिलेशन मींस द फेजेस ऑफ एयर इन एंड आउट ऑफ लंग्स ड्यूरिंग इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन रेस्पेक्टिवली.
फ्रेंड्स वेंटिलेशन प्रोसेस में एयर जो होती है वो इनहेल होती है एंड एक्सहेल होती है ड्यूरिंग इनहेलेशन एंड एक्सहेलेशन. मीन्स वेंटिलेशन प्रोसेस में एयर जो है यानी कि ऑक्सीजन हम इनहेल करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं. एंड सेकेंड इज इंट्रापल्मोनरी गैस मिक्सिंग. इसमें क्या होता है, इन दिस प्रोसेस द ऑक्सीजन रिच इनहेल्ड एयर मिक्सेस द एयर ऑलरेडी प्रेजेंट इन द लंग्स. वेंटिलेशन में क्या होता है, वेंटिलेशन में हम जो ऑक्सीजन होती है वो इनहेल करते हैं एंड कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल करते हैं. और जो इंट्रा पल्मोनरी गैस यानी कि जैसे कि जो हमने ऑक्सीजन इनहेल की है तो कार्बन डाइऑक्साइड जो हमारे लंग्स में ऑलरेडी प्रेजेंट है तो ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड दोनों जो गैसेस होती हैं वो मिक्स हो जाती हैं इन द प्रोसेस ऑफ इंट्रा पल्मोनरी गैस मिक्सिंग. थर्ड प्रोसेस है डिफ्यूजन का फ्रेंड्स. सो डिफ्यूजन प्रोसेस में क्या होता है, डिफ्यूजन इन दिस प्रोसेस गैस ट्रांसफर क्रॉस द एल्वियोलर कैपिलरीज मेम्ब्रेन ड्यू टू टेंशन ग्रेडिएंट टेक प्लेस मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल फ्रॉम द एरिया ऑफ हायर कंसेंट्रेशन टू आवर एरिया ऑफ लोअर कंसेंट्रेशन. फ्रेंड्स डिफ्यूजन प्रोसेस में क्या होता है, इसमें जैसे कि लंग्स कैसे ऑक्सीजन को हमारे बॉडी में एंड कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे बाहर जाने की परमिशन देती हैं इस प्रोसेस में. फ्रेंड्स इस प्रोसेस को हम डिफ्यूजन कहते हैं कि मतलब किसे कहते हैं डिफ्यूजन, मतलब ऑक्सीजन को हमारे ब्लड में एंड कार्बन डाइऑक्साइड को कैसे बाहर जाने के परमिशन देता है इस प्रोसेस को डिफ्यूजन कहते हैं. फ्रेंड्स जैसे कि सपोज दैट जब हम ब्रीथ करते हैं, जब हम सांस लेते हैं तो हम अपनी नाक एंड मुंह मतलब जो नोज़ है एंड माउथ के थ्रू हम ऑक्सीजनेटेड एयर लेते हैं या जो एयर है हमारे ट्रेकिया एंड ब्राइन पाइप तक लंग्स तक ले जाती है. देन लंग्स में एयर हाई कॉन्सेंट्रेशन से ब्रोंकियोलस से होती हुई एयर जो होती है एल्वियोलाई में पहुँचती है एंड देन एल्वियोलाई से ऑक्सीजनेटेड एयर जो होती है वो हमारे ब्लड वेसल्स में इंटर करती है जिसे हम डिफ्यूजन कहते हैं. फ्रेंड्स ऐसे देख सकते हैं जैसे कि हम नेजल कैविटी यानी कि नोज़ के थ्रू एंड माउथ के थ्रू हम गैस जो है ऑक्सीजनेटेड एयर जो है वो इनहेल करते हैं. देन वो ट्रेकिया में जाता है, ट्रेकिया के बाद जो होता है एल्वियोलाई लंग्स में जाता है, लंग्स के बाद जो एल्वियोलाइज होती हैं. फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हैं एल्वियोलाइज तो एल्वियोलाई में जाती हैं एंड एल्वियोलाइज के थ्रू क्या जाते हैं ब्रोंकियोलस एंड ब्रोंकियोलस के बाद एल्वियोलाई में, देन एल्वियोलाई के थ्रू ब्लड वेसल्स में जाती हैं. सो फ्रेंड्स इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, हम डिफ्यूजन कहते हैं. सो फ्रेंड्स परफ्यूजन क्या होता है, परफ्यूजन एक एडिक्वेट क्वांटिटी में ब्लड जो होता है एडिक्वेट क्वांटिटी में जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो हमारी पूरी बॉडी में वो गैस को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है. परफ्यूजन इज़ द प्रोसेस ऑक्सीजनेटेड ब्लड बीइंग डिलीवर. ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होती है वो डिलीवर कर दी जाती है हमारी पूरी बॉडी में. फ्रेंड्स यहाँ पे हम एक बार फिर से देख लेते हैं प्रोसेस ऑफ द रेस्पिरेशन. सो फर्स्टली क्या होता है, फर्स्टली माउथ के थ्रू हम क्या करते हैं, माउथ के थ्रू हम गैस को इनहेल करते हैं एंड देन उसके बाद क्या होता है ट्रेकिया में जाता है एंड ट्रेकिया के बाद जो है वो लंग्स में जाती है गैस ऑक्सीजनेटेड गैस लंग्स में जाती है एंड लंग्स के बाद क्या होता है ब्रोंकियोल में जाती है एंड ब्रोंकियोल्स के थ्रू एल्वियोलाई में जाती है एंड एल्वियोलाई के थ्रू क्या जाती है एल्वियोलाई किसी एल्वियोलाई स्ट्रक्चर. सो एल्वियोलाई से क्या हो जाती है एल्वियोलाई से उसके बाद ये ब्लड वेसल्स में ऑक्सीजनेटेड ब्लड भेज दिया जाता है, रेफर कर दिया जाता है. देन वही प्रोसेस फिर से होता है, फिर जो ये एल्वियोलाइज होती है इनके थ्रू जो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एल्वियोलाई में आता है, एल्वियोलाई के थ्रू ब्रोंकियोलस में एंड ब्रोंकियोलस के थ्रू जो है लंग्स में एंड लंग्स के थ्रू फिर जो डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो एक्सहेल कर दिया जाता है, मीन्स कार्बन डाइऑक्साइड एक्सहेल कर दी जाती है. सो फ्रेंड्स ये रहा हमारा प्रोसेस ऑफ द रेस्पिरेशन. सो आई होप आपको ये पसंद आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो. सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई दिस वीडियो.